एनएम न्यूज डायरेक्टर मनोज कुमार ग्वाल। एनएम न्यूज की हर खबर आप तक। एनएम न्यूज से देखिए, आज गोला नगर तक गाड़ी पहुंच चुकी है। अगली वीडियो आपसे बताया भी था, ट्रेन बहुत जल्दी चालू हो जाएगी। आज देखिए ट्रेन गोला नगर में इधर के कमरे बन चुके हैं। स्टेशन के जो पीछे वाला हिस्सा है वहाँ भी कमरे ये बन चुके हैं। यहाँ पर देखिए आप, यहाँ तक का सड़क तक का ये रोड बन चुकी है यहाँ तक का, और उधर थोड़ी कच्ची रह गई है। स्टेशन का काम कंप्लीट अभी तक नहीं हो पाया है, बल्कि गोला नगर में ट्रेन स्टेशन की पटरी पर खड़ी हो गई आके। देखिए ज़्यादा से ज़्यादा लखीमपुर में अच्छा काम चल रहा है, वहाँ सब कंप्लीट हो चुका है। गोला नगर में अभी थोड़ा काम बाकी है। गोला गोपचंदनाथ रेलवे स्टेशन पर मालगाड़ी पहुंची। अब बहुत जल्दी ट्रेन भी चालू हो जाएगी। अभी तो ट्रायल चल रहा है इसमें। दूसरे नंबर पर गाड़ी है, इसमें एक खड़ी हुई है। सब पत्थर इसमें लदे हुए हैं। ये देख रहे हैं कितनी लंबी ट्रेन है। ये देखिए बच्चे ऊपर चढ़े हुए, और ये देखिए और लंबी ट्रेन है। माल गाड़ी